दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, फिलहाल मैं खड़ा हूँ अभी कमाल चौक की तरफ। ये देख सकते हैं पुल का काम पूरा अभी 5 पावली का देखिए काम चालू हो चुका है, डेमोलाइज का। ये देख सकते हैं सामने में आप लोगों को क्रेन दिखाई देंगी। अगर आप लोगों को यहाँ पर आना है, कमाल चौक से गोलीबार चौक पास होना है और गोलीबार से कमाल चौक पास होना है, तो आप लोग डाइवर्जन यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोनों तरफ से आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए फिलहाल तो उस तरफ से आप लोग यूज़ कर सकते हैं, गोलीबार चौक से सीधा आप लोग आ सकते हैं। ठीक है, डाइवर्जन यूज़ करके आप लोग आ सकते हैं। 2 रेलवे क्रॉसिंग आपको मिलेंगी, गोलीबार चौक से आओ या आप लोगों को यहाँ से। ठीक है।